हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आखिर वह कौन सा पक्षी है जो कभी धरती पर पैर नहीं रखता है। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत के महाराष्ट्र राज्य का राजकीय पक्षी हरियल एक ऐसा पक्षी है जो अपना पैर कभी धरती पर नहीं रखता है। इन पक्षियों को ऊंचे ऊंचे पेड़ वाले जंगल पसंद है। यह अक्सर अपना घोंसला पीपल और बरगद के पेड़ पर बनाते हैं। अधिकतर हरियल पक्षी झुंड में ही पाए जाते हैं। हरियल पक्षी अपने पंजे में एक तिनका दबाकर रखते हैं और कभी कभार नीचे उतरते हैं तो वह इसी तिनके पर बैठते हैं। दोस्तों, यह इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले।